को मेरे भाई, उम्मीद करता हूँ सब भाई खैर खैरियत से होंगे। मोहम्मद अबू बकर बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। माशाल्लाह मेरे भाई, आज जो आप दोस्तों के लिए लेकर आए हैं मेरे भाई, 5 बकरियां गुलाबी पिंक मेरे भाई, और एक ब्रीडर मेरे भाई। ब्रीडर भी आपको दिखाएंगे मेरे भाई, और सब की सब मेरे भाई। तो ये खीरी है मेरे भाई, अभी यानी कि तकरीबन इनकी एज उम्र है मेरे भाई 6 तो 7 माह, 8 माह, 6 माह, 7 माह, 8 माह, इतनी है मेरे भाई एज उम्र इनकी। अभी यानी कि लाख पट्टे हैं ये मेरे भाई। माशाल्लाह ये क्रॉस मांग रहे हैं, लाख पट्टे हैं मेरे भाई। और माशाल्लाह बिल्कुल गुलाबी ओरिजिनल तोता फेस में, बिल्कुल तोता फेस में मेरे भाई। असल जो गुलाबी होती है मेरे भाई, बिल्कुल गुलाबी मेरे भाई, वो ये नस्ल है मेरे भाई। असल गुलाबी ये है, और असल गुलाबी के बच्चे भी इस तरह ही होते हैं मेरे भाई, माशाल्लाह मेरे भाई। और दूसरी बात ये है, और पंजाब गोड फार्म के नाम से मेरे भाई, और फेसबुक पेज है मेरा, उससे भी ज़रूर फॉलो करना मेरे भाई। और अगर वीडियो हमारी अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब चैनल को कर देना मेरे भाई, तो ताकि इस तरह की आपको मज़ेदार वीडियो दिखाते रहें माशाल्लाह मेरे भाई। और माशाल्लाह मेरे भाई, तो इनके जो बच्चे होते हैं मेरे भाई, वो एक यानी कि 3 माह का बच्चा मेरे भाई, 3 माह का बच्चा 3540,000 रुपये का है मेरे भाई। 3 माह का बच्चा 3540,000 रुपये का है। और रेट वैसे भी हमारे माकूल होते हैं, बिल्कुल माकूल होते हैं मेरे भाई, आप दोस्तों को पता भी है। और रेट हमारे बिल्कुल माकूल होते हैं, छोटे से। और छोटी सी लाट लगाने का मकसद ये है मेरे भाई, क्योंकि बहुत सारी मुझे कॉलें आ रही थी कि अबू बकर भाई तो छोटी सी लाट लगाएं ताकि हम ख़रीद पाएँ मेरे भाई, और जो हो भी गुलाबियों की मेरे भाई। तो इसलिए मेरे भाई, तो आज मैं लगा रहा हूँ मेरे भाई। मेरे दोस्तों की फरमाइश थी कि छोटी सी लाट लगाएं और पट्टे हो, और एक ब्रीडर भी साथ हो माशाल्लाह मेरे भाई। और लोकेशन हमारी डेरा गाजी खान है मेरे भाई, डेरा गाजी खान जमपुर रोड बाईपास चौक चुंगी नंबर 5। और गूगल मैप पे भी बेशक आप चेक कर लें मेरे भाई, तो हमारी लोकेशन मौजूद है गूगल मैप पे भी मेरे भाई। और डेरा गाजी खान माशाल्लाह मेरे भाई, ये चेक कर लें, ये देख रहे हैं नंबर 1 पे माशाल्लाह मेरे भाई। ओरिजिनल चीज़ें बिल्कुल गुलाबी मेरे भाई, ओरिजिनल चीज़ें, क्योंकि मैली कुचैली आपको दिखा रहे हैं मेरे भाई, नहलाई नहीं है, तो इसलिए मेरे प्यारे भाई। तो माशाल्लाह ये नंबर 2 पे है, देख रहे हैं मेरे भाई, माशाल्लाह नंबर 2 पे मेरे भाई। और ये नंबर 3 पे है मेरे भाई, माशाल्लाह नंबर 3 पे मेरे भाई, माशाल्लाह। और ये नंबर 4 पे ये है मेरे भाई, ये नंबर 4 पे है माशाल्लाह मेरे भाई। और ये नंबर 5 पे ये है मेरे भाई, नंबर 5 पे माशाल्लाह मेरे भाई, नंबर 5 पे असल ओरिजिनल मेरे भाई जो गुलाबी होती है तोता परी, वो मेरे भाई यही है, और यही है मेरे भाई। और ये बकरा भी आप चेक कर ले मेरे भाई, ये बकरा भी चेक करें, एक निशान है यहाँ पे इसे, तो बाकी बिल्कुल गुलाबी है मेरे भाई, ओरिजिनल गुलाबी मेरे भाई, क्योंकि मैला कुचैला है आपको दिखा रहे हैं मेरे भाई। तो माशाल्लाह। और मेरी रिक्वेस्ट है मेरे भाई, डेरा गाजी खान जब भी है मेरे भाई, जिससे जहाँ मर्जी जानवर खरीदे मेरे भाई, एक मरतबा हमें खिदमत करने का मौका ज़रूर देना मेरे भाई। तो और रेट मेरे भाई, आप तो जिस तरह के हम रेट देते हैं मेरे भाई, इस तरह के रेट आपको कोई नहीं देगा, इस तरह की ऑफरें भी कोई नहीं देता होगा मेरे भाई, ना इस तरह के जानवर हर किसी के पास होते हैं मेरे भाई। तो इसलिए इस तरह के जानवर और इस तरह के रेट, और बिल्कुल माकूल रेट हमारे पास होते हैं मेरे भाई। फी जानवर यानी कि फी फार्मर से मेरे भाई, फी फार्मर से मेरे भाई, हमारा हर फार्मर से 2-2 हज़ार 3-3 हज़ार हमारा रेट कम होता है मेरे भाई, बेशक आप चेक कर लें मेरे भाई। गुलाबी बकरियां पट्ठों का रेट, आप लोग गुलाबी बकरियों का रेट मेरे भाई जो है, आप यूट्यूब पे सर्च मार के देखें मेरे भाई, तो इनका रेट क्या होता है और कितनी होता है मेरे भाई, बिल्कुल हम। और ये गुलाबी बकरियां यूट्यूब पे सर्च मार लें मेरे भाई, तो ये किस तरह की होती हैं, और यानी कि सबसे महंगी ब्रीड जो है वो यही है, गुलाबी है मेरे भाई। तो इसलिए मेरे भाई, तो आप आए मेरे भाई, मोस्ट वेलकम। तो कार्गो हमारी 24 घंटे अवेलेबल है मेरे भाई, पूरे पाकिस्तान में आप जहाँ मर्जी मंगवाना चाहें मेरे भाई, कार्गो आपको पहुँच जाएंगी। और इजी पैसा जैज़ कैश पैसे ना भेजा करें मेरे भाई, जिससे भी जानवर खरीदें पैसे भेजा करें बैंक अकाउंट में मेरे भाई, ताकि बैंक अकाउंट में वो फेक नहीं होता मेरे भाई। क्योंकि इजी पैसा जैज़ कैश लोग शनाख्ती कार्ड भेज देते हैं मेरे भाई, तो किसी का शनाख्ती कार्ड भी होता है तो आप लोग उसे पैसे भेज देते हैं, ऐसा ना किया करें मेरे भाई। इजी पैसा जैज़ कैश ना भेजा करें, इजी पैसा जैज़ कैश उसे भेजा करें जिससे आपने 1-2-3 मरतबा जानवर मंगाए हो मेरे भाई। और मेरे भाई आज उनका रेट देने वाला हूँ मेरे भाई, माशाल्लाह बिल्कुल माकूल रेट होगा मेरे भाई, आप लोगों का दिल भी खुश हो जाएंगे मेरे भाई। तो आप लोग टोकन बयाना कर करके ही बेशक आप लोग 1 दिन 2 दिन लाट रुकवा सकते हैं मेरे भाई, आप अपने नाम करवा सकते हैं, 1-2 दिन के बाद आ जाएं बेशक मेरे भाई, वरना आप नहीं आ सकते मेरे भाई। कार्गो करवाना चाहते हैं कार्गो भी हो जाएगी मेरे भाई। और
और इनके जो रेट है मेरे भाई माशाल्लाह, रेट मैं आपको दे दूं मेरे भाई 23,500 के हिसाब से। 23,500 के हिसाब से मेरे भाई 6 जानवर है मेरे भाई। 23,500 के हिसाब से मेरे बकरे का रेट भी इसी लाट में होगा मेरे भाई। अगर बकरा या एक बकरी अलग लेना चाहेंगे मेरे भाई, वो मिलेंगे आपको 27,28,000 मेरे भाई। 27,28,000 रुपये की एक मिलेगी मेरे भी, अगर बकरा भी लेना चाहें या इसमें आप एक बकरी लेना चाहें। ठीक हो गया मेरे भाई। ओके, अगली वीडियो में जल्द मिलेंगे मेरे भाई। अल्लाह हाफिज़।